ये कितना अरसा निकालती है? सर कोई गारंटी नहीं है इसकी। फिर भी चाइना ही? चाइना ही। इसकी ख़राब होने की वजह क्या होती है सर? सर जी वजह तो कोई भी नहीं है, खराब हो जाती है। वजह नहीं कोई, बस ख़राब हो जाएगी। तो किसी से अगर वजह पूछें बाहर तो? सर जी इसकी वजह कोई नहीं है, इसका काम है कि ये इसको दबाया है ना, गैस आ रही है, ये आगे से तार गर्म होकर ये सेल को, इसके ये सेल है ठीक है, इसको मैग्नेट करती है। अच्छा। जब ये ख़राब हो जाती है ना तो ये मैग्नेट करना छोड़ देती है। ठीक है। इसको दबाते हैं, जोड़ते हैं, ऊपर चला जाता है सेल। बिल्कुल ठीक है। हाँ जी। अब ये फ्रेश हो गया जी।